अस्सलाम वालेकुम जी एंड वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। और अभी हम मौजूद हैं कुंडल शाही वाटरफॉल पे, उस पॉइंट पे जिधर से इस वाटरफॉल की तरफ पानी आ रहा है, यानी बाबून टॉप वाली साइड पे बाबून मेडोज़ और उसके अतराफ़ के ग्लेशियर्स से बहने वाला ये इंतहाई ठंडा पानी देख सकते हैं कितनी तेज़ी के साथ बहता हुआ आगे कुंडल शाही वाटरफॉल, फिर उससे आगे दरिया नीलम में गिरेगा। हर किस्म के शोर और परेशानी से दूर इंतहाई ठंडे पानी के अंदर बैठकर यूं पत्थरों से खेलना इंतहाई ज़्यादा मशहूर कुन है।